बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं मुजीबुल हबीब और आप देख रहे हैं मुबीन हेल्थ टीवी। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो भी हेल्थ से रिलेटेड ही है और ये उन बहुत ही छोटे बच्चों के बारे में है जो आपको खुद कुछ नहीं बता सकते, यानी कि बहुत छोटे बच्चे 6 माह, 1 साल, 2 साल के। तो हमने सोचा है कि उनके लिए भी कुछ वीडियो बनाएं, उनके बारे में भी कुछ एहतियातें हैं, क्योंकि वो खुद तो कुछ बता नहीं सकते कि हमें क्या मसाइल हैं। तो इसलिए हमने सोचा है कि हम उनकी आवाज़ बने और ये वीडियो उन माओं के लिए है जो कि अपने बच्चों की सेहत का ख्याल रखना चाहती हैं। तो हम इस वीडियो में बहुत ही अहम मसले की तरफ उनकी तवज्जो करवा रहे हैं कि अक्सर देखा गया है कि बच्चों को चेस्ट इन्फेक्शन, गले की इन्फेक्शन, गला ख़राब, खांसी, नज़ला बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो हम इस वीडियो में उन बहुत ही अहम बुनियादी वजूहात के बारे में बताएंगे कि जिसको अपनाकर आप बच्चों के कुछ मसाइल से बच सकते हैं। उन वजूहात में सबसे अहम और बुनियादी वजह यह है कि हम अक्सर बच्चों पर टैल्कम पाउडर का इस्तेमाल करते हैं, बल्कि बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है टैल्कम पाउडर बच्चों के लिए। ऐसा करना बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि अक्सर बच्चों को टैल्कम पाउडर या परफ्यूम, जो कि टैल्कम पाउडर में खुशबू होती है, उससे एलर्जी होती है और हम बहुत सारा पाउडर कपड़े बदलते वक्त या वैसे ही बच्चों के जिस्म पर लगा देते हैं, या अक्सर हम बच्चों की पित्त वगैरह, या आजकल गर्मी है, गर्मी के लिए कुछ पाउडर इस्तेमाल करते हैं जो कि बहुत ही बारीक होता है। और जब हम पाउडर बच्चों को लगा रहे होते हैं तो वो उसके सांस के साथ उसके लंग्स में सरायत कर जाता है और उसमें परफ्यूम या टैल्कम भी इस्तेमाल होता है जो कि उसके साथ के साथ उसके जिस्म में जाता है और बहुत ही ज़्यादा चेस्ट इन्फेक्शन और एलर्जी का बायस बनता है। तो ये दोस्तों, हम ये वीडियो इस इंफॉर्मेशन पर बना रहे हैं कि ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि बच्चे ने तो खुद आपको बताना नहीं कि हमें इस चीज़ से ये मसला हो रहा है और हम इस चीज़ को दोबारा बार बार दोहराते हैं, जिससे बच्चों को अक्सर ये मसला रहने लगता है और हम उस बुनियादी वजह की तरफ तवज्जो ही नहीं करते कि जिसकी वजह से ये मसला हो रहा है, और मेडिसिन की तरफ तवज्जो रखते हैं और बच्चे अक्सर बीमार रहते हैं और इस बीमार रहने की वजह से बहुत ही मसाइल जन्म लेते हैं, यानी कि बच्चे कमज़ोर हो जाते हैं और उनकी ग्रोथ सही तरह नहीं होती। तो दोस्तों, हमारी इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो इसे आगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। और अगर आपके इर्द गिर्द कोई छोटे बच्चे, आपके रिश्तेदार कोई जिनके पास भी हैं, तो उन्हें ये वीडियो लाजमी शेयर करें ताकि ये वीडियो देखकर वो इन वजूहात से बच सकें और अपने बच्चों की सेहत का ख्याल रख सकें। क्योंकि ये टैल्कम पाउडर, एक तो जब हम इसको लगाते हैं उड़कर, और दूसरा इसमें जो टैल्कम या परफ्यूम इस्तेमाल होता है, एक और वजह परफ्यूमदार साबन यानी खुशबू वाले साबन का भी है, क्योंकि बच्चा जब बड़ा हो वो तो हमें बता सकता है कि हमें एलर्जी है। छोटे बच्चे का तो हमें खुद ही ख्याल रखना पड़ेगा, इसलिए बच्चों का ख्याल रखें, ऐसी चीज़ों से अवॉइड करें जो कि उनको नुकसान का बायस बनती हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ।